नमस्कार दोस्तों, आ चुके हैं हम लोग एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। और आज की वीडियो में मैंने बताया, लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आप लोगों ने तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और कमेंट में ज़रूर बताएं अगले किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, हम लोग आपको ज़रूर बना के देंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है हमारा सुपर साउंड। इस एप्लीकेशन के बारे में, कैसे इसका यूज़ है, क्या यूज़ है, कैसे इसे इस्तेमाल करना है। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। और यदि आप इसे इस्तेमाल करना चाहते हो तो लिंक दीजिए डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो या प्ले स्टोर पर वॉइस सर्च बटन से टाइप सर्च में सर्च करना है आपको। सुपर स्टूडियो पहला या तीसरा एप्लीकेशन, दूसरा तीसरा आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस नई वीडियो को। मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी लोगों को लेके चलता हूं अपने साउंड सुपर साउंड में, ठीक है। सॉरी System launcher. Home screen. Page 2. Home screen. Home screen. Back camera selfie pro. Sound effect in studio. Sound effect in studio. Super studio. Sound effect. Video. Audio lab. It's the sound effect. It's Telegram. Smart Kit. Super sound. ठीक है, सुपर साउंड में ओपन किया। Studio. Super sound. सुपर साउंड यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है दोस्तों। Super sound. Allow super sound to access. Denied. Allow button. परमिशन देंगे इसे। Studio. All. थोड़ा लोडिंग लिया उसने। Merge audio. Multi-track editing. Column 2. Merge audio. Edit audio. Edit video. ठीक है, यहाँ पे सब कुछ आता है, आपको एडिट वीडियो वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। Edit audio. Column 2. Edit video. Column 1. एडिट वीडियो, ठीक है, वीडियो को एडिटिंग कर सकते हो। Edit audio. Column 2. एडिट ऑडियो, Merge audio. Pro 2. Column 1. मर्ज ऑडियो आप यहाँ पे कर सकते हो। Multi-track editing. Column 2. मल्टी ट्रैक एडिटिंग आप यहाँ पे कर सकते हो। Trim audio. Pro 3. Column 1. स्ट्रीम ऑडियो यहाँ से कर सकते हो। Set volume. Column 2. वॉल्यूम सेट कर सकते हो यहाँ से। Voice changer. Pro 4. Column 1. वॉइस चेंज कर सकते हो अपनी यहाँ पे। Video to audio. Column 2. वीडियो टू ऑडियो कर सकते हो। Insert audio. Pro 5. Column 1. इंसर्ट ऑडियो कर सकते हो। Change pitch. Column 2. पिच को चेंज कर सकते हो। Equalizer. Pro 6. Column 1. इक्वलाइजर यहाँ पे मिल जाता है। Audio compression. Column 2. ऑडियो कंप्रेस कर सकते हो। Remove vocals. Pro 7. Column 1. रिमूव वोकल कर सकते हो। Convert audio. Column 2. कन्वर्ट ऑडियो कर सकते हो। To stereo. Pro 8. Column 1. टेस्टेरियो कर सकते हो। Recording. Column 2. रिकॉर्डिंग, Blank audio. Pro 9. Column 1. ब्लैंक ऑडियो कर सकते हो। Selected. Edit. Tab. Studio. Tab. 2 of 4. ठीक है, एडिट टैब में सब कुछ थे, तो यहाँ पर बस एडिट टैब है, ठीक है। आप देख लेना, आपके हिसाब से वीडियो एडिटिंग में चलते हैं। Library. Tab. Setting. Voice changer. Video. Insert audio. Video. Set volume. Trim up. Multi-track. Merge audio. Edit audio. Edit video. Column 1. ठीक है, एडिट वीडियो, Choose video. Back button. Choose video. Refresh. Search. Video. Edited 20 million 200. Edited 20 million. 20 million. FM under. All videos. 20. Edited. Video. Search. Button. Video. Edited 20 million. Edited 20 million. 20 million 210,326 dash 1. 20 million. 20 million 20 million 210. Processing. 56%. चलिए मैंने इस वीडियो को ले। आज के हम लोग एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, और आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बताया, लेकिन उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप लोग चैनल पर 18% seat control. ये वीडियो पोस्ट कर दिया है मैंने। Mixing. मिक्सिंग का बटन है, यहाँ से वो ऑडियो लगा भी, वो साउंड लगा सकते हो आप। चलिए मैं लगा लेता हूँ एक कोई सा भी। Back button. Edit video. Back.
0010. Video player. Video possible. 18%. C. Background music. Source volume. 100%. Start position. 000. Loop. On. Switch. 0%. Music volume. 0%. Choose audio. Cancel. यहाँ से चूज ऑडियो करके आप लगा लेना। Choose audio. मैं भी लगाता हूँ चूज ऑडियो करके। Choose audio. Back button. Provide massive upload. 5. Song. 6. Total infectious underscore NCS release underscore 128K. तो आज के हम लोग एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, और आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बताया, लेकिन उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन को दबा दो, वीडियो को लाइक कर दो। तो दोस्तों मैंने आप सभी लोगों को यहाँ पर बता तो दिया है, लेकिन किसी कारण में बैक आ गया, तो वापस हम लोग चलेंगे उसमें और देखेंगे क्या प्रोसेसिंग है उसका। क्योंकि मैं आप सभी लोगों को एक और बात बताना चाहता हूँ कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दिया करो दोस्तों। तो टॉकबैक दरअसल ऑफ हो गया है ज़्यादा मैसेज आने के कारण, क्योंकि बहुत सारे मैसेज आ जाते हैं ना एक साथ, इस कारण ऑफ हो गया है। तो थोड़ा वेट करें दोस्तों। थोड़ा सा और वेट कर लो, बस 1 सेकंड का। System launcher. तो दोस्तों मेरा टॉकबैक ऑफ हो गया था, तो मैं वापस से लेके चलता हूँ आपको। Super sound. ठीक है, सुपर साउंड में। तो आज के हम लोग एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, और आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में Choose video. Back button. वीडियो वगैरह चूज करना, साउंड लगाना तो आपको आता ही होगा, लेकिन आप ऑडियो में लेके चलता हूँ मैं आपको, क्योंकि ये तो बहुत सिंपल ही है। चूज करो, सेव कर दो, ऑडियो चूज करो, सेव कर दो। Match video. Match format. Match volume. Match volume. Priority. 1 months. 1. 3 months. 2. Back. Give up on purchase pro. ISO. Discard. Free drop. Discard. Edit. Edit video. Pro 1. Edit audio. Column 2. ठीक है, एडिट ऑडियो में हम लोग चलते हैं। ठीक है, एडिट ऑडियो में क्या है? Choose audio. Back button. Choose on. Refresh. Search button. Selected. Folders. Online music. 1. Temp.mp3 0041 144 characters. Default. ऑनलाइन म्यूजिक मतलब डाउनलोड भी कर सकते हो आप यहाँ से कोई म्यूजिक। 2. Post. Free. Free. Extra. Cyberpunk MCS release. MP3 underscore 128K.mp3 03. ठीक है, मैंने म्यूजिक यहाँ पे Edit audio. Back button. Edit audio. Undo. Save. Disabled. 0004. Video awesome. 3%. C. Mixing. Trim. Mixing. 4. Video awesome. 5. Mixing. ठीक है, मिक्सिंग यहाँ से कर सकते हो। मिक्सिंग मतलब ऑडियो वगैरह में जो भी साउंड आपको चाहिए। ठीक है, अब यहाँ से बैक चल के हम लोग जो ऑडियो वीडियो होते हैं ना, वो ऑडियो वीडियो करने का Back. वो हम लोग देखते हैं। मैं आप लोगों को वो दिखा देता हूँ, सब लोग देखते हैं ना। Choose audio. Free. Extra. Cyberpunk. Back. Edit. Edit audio. Pro 1. Merge audio. Pro 2. Column 1. या तो मर्ज ऑडियो, इसमें आप मर्ज कर सकते हो। ठीक है, Multi-track editing. Column 2. Strip audio. Pro 3. Synth audio. Column. Voice changer. Pro 4. Video to audio. Column 2. ठीक है, कोई सी भी वीडियो को आप ऑडियो में कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, मैं करता हूँ। देखिए, कोई सी भी वीडियो। Choose video. Back button. Choose video. Refresh. Choose video. Refresh. Search. Merge. 20 million. Video. Or underscore 20,210. Edited 20,210,326-1. Edited 20. Edited 20,200. Edit 20. Edited 20 million. ठीक है, यहाँ पे मैं ले Edited 20,210,000. और इंटरेस्टिंग Edited वीडियो के 20. साथ, और आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि 0004. आज की वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बताया, लेकिन वीडियो पॉज कर दी मैंने यहाँ पे। ठीक है, 30.
Back button. Edit 20. Share. More options. 0008. More options. मोर ऑप्शन में हम लोग Pop-up जाते window. हैं। File info. 1 of 4. Edit video. 2 of 4. Video to audio. 3 of. Copy to folder. 4 of 4. Video to audio. 3 of 4. ठीक है, वीडियो टू ऑडियो। ठीक है, यहाँ से वीडियो ऑडियो में जाएगी। Video to audio. Back button. Video to view box. Select the 60. 000. Hit play button. Edit 20 million to .mp3. Save. ठीक है, सेव का ऑप्शन मिलता है, मैं सेव कर देंगे हम इसे सिंपली। Processing. 1%. 1% हो गई। इसी तरीके से आप कोई सा भी ऑडियो को Silver sound. Please rate us to support developers. Edit 0%. Please rate us to support developers. Edit or pull 0%. Progress bar. Please rate us 0%. 0% progress bar. Please 0%. Please rate us to 0% progress bar. 0% progress bar. ठीक है, हम लोग यहाँ से होम चलते हैं और देखते हैं आया कि नहीं आया हमारा वो। Home. System lock. Home screen. File manager. जाते हैं। File manager. Sir. Audio 23. चलते हैं। File manager. Edit. Sir. Edit 20,210,326-132,132,852. Update. Open. Edit audio. Play music. Trim audio. Music flavor. Music. आज के हम लोग एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ और आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग। तो दोस्तों, Manager. आप सभी लोगों ने देखा मैंने किस तरीके से म्यूजिक को कन्वर्ट किया वीडियो को। तो अगर आप लोगों को इसकी और भी वीडियो चाहिए और भी चीज़ें चाहिए इसमें, तो आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा। मैं पूरी तरीके से इसको बनाने की तैयारी करूँगा। आप जो भी मेरे को भेजेंगे तो इसे पूरी तरीके से करने की कोशिश करूँगा जो आप भेजेंगे मुझे कमेंट में। तो दोस्तों, और साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, जिन लोगों ने इस पर वीडियो बना रखी है उन लोगों को देख रहे हो, तो ऐसा मत सोचना भाई मैं किसी की चीटिंग कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो लोग नहीं जानते उनके लिए ये वीडियो बनाई जा रही है। अगर उनको ट्यूटोरियल नहीं मिलते तो उनके लिए बनाई जा रही है। तो मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।